दोस्तों कोविन्दा की कुली नंबर वन 1995 में रिलीज हुई थी उसका रीमेक वरुन दवन के द्वारा बनाये जा रहा है जिया दोस्तों 1995 में भी कुली नंबर वन डेविड दवन के द्वारा बनाये गई थी और ये वरुन दवन वाली कुली नंबर वन भी उनके पिता जी द्वारा बनाई जा रही है जी है दोस्तो इस खुली नंबर वन का अनाउंसमेंट 2019 में हुआ था इसकी शूटिंग भी पूरी हो चुकी है गोवा में लेकिन लॉकडाउन के चलते हुए ये मुवी अभी तक रिलीज नहीं हुई दोस्तो इसके मेकर सोच रहे हैं इसको दिव जाफरी, राजपाल, यादव, जानी लिवर जैसे बहुत ही जादा शांदार कॉमेडियन एक्टर्स मौजूद है दोस्तो इतनी अच्छी स्टार कास्ट होने के कारण ये मुवी शांदार कॉमेडी मुवी बनने वाली है लेकिन दोस्तो स्टार के कारण इस मुवी को भी नेपोटिजम का सामना जहिलना पड़ सकता है जी हाँ दोस्तो ये मुवी भी शायद सड़क्टू को पीछे छोड़ दे डिसलाइक में क्योंकि इसमें स्टार कास्ट है और नेपोटिजम का अभी इतना हला हुआ मचाया जा रहा है तो हम बात कर रहे थे इस मुवी की रिल किया जा सकता है जी हाँ दोस्तो रिलीज किया जा सकता है इस मुवी को OTT प्लैटफॉर्म पे और Amazon Prime इसके लिए फाइनल किया गया है जी हाँ दोस्तो Amazon Prime पे ये मुवी रिलीज होने वाली है दिवाली के मौके पे इसका एक बहुत बड़ा कारण है दोस्तो कोरोना वाइरस जी हाँ दोस्तो कोरोना वाइरस के चलते हुए सिनेमा घरों का खुलना लगबग नामुम्किन है इसलिए इस मुवी को किसी ना किसी OTT प्लैटफॉर्म पे रिलीज करना ही पड़ेगा इसके मेकर्स के द्वारा इसलिए इसके मेकर्स ने फाइनल किया है कि इस मुवी को Amazon Prime पे रिलीज किया जाए दोस्तो इस मुवी को दिवाली पे रिलीज किया जाएगा Amazon Prime पे देखना ना बूले लेकिन डेसलाइक का रिकार्ड तो ये बना के ही छोड़ेगे क्योंकि इसमें स्टार किट्स है और नेपोटिजम का फायदा तो इसमें भी उठाया जा रही है जी इस चीज का फायदा तो वरुन दवन को मिला ही है तो दोस्तो ये नेपोटिजम का ही एक रूप है जिया दोस्तो पब्लिक इसको इतनी आसानी से छोड़ने वाली नहीं है डिसलाइक का रिकार्ड तो ये बना के ही छोड़ेगी क्योंकि इसमें साफ साफ नेपोटिजम लगे तो डिसलाइक मत करना और ट्रेलर गंदा लगे तो डिसलाइक जरूर करना मैं भी डिसलाइक करूंगा तो दोस्तो आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताए और चैनल को शेर करें सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट भी करके जा ले तो दोस्तों चैनल को लाइक करना शेर करना सब्सक्राइब करना ना भूले